सुबह सुबह ये दोनों चिड़िया के बच्चे खेत में गिरे हुए थे, तो हम लोगों ने देखा तो इसे पकड़कर हम अपने घर ले गए। ये देखिए एक बच्चा और यहाँ पे है, 2 बच्चे हैं चिड़िया के। तो हमने इसे देखा तो ये बहुत ही ऊंची डाल पर से नीचे गिरा हुआ था, तो हम इसे पकड़ कर ले गए और उसके बाद इसके लिए नया घर बनाया। ये देखिए दोनों बैठे हैं, तो हमने नया घर बनाकर इसे शिफ्ट कर दिया और इसकी माँ भी इसे देख चुकी है। अब इस बच्चे को ये दाना पानी लाकर देगी। ये देखिए कितने अच्छे से बैठा है, शायद ये उड़ना सीख रहा था इसलिए गिर चुका है। ये देखिए